हाय, मैं हूं संजय सिंह। आप देख रहे हैं आदित्य यूट्यूब चैनल। आज आप सभी के बीच में मेरे पालतू एनिमल्स व बर्ड्स हैं। आप देख सकते हैं किस तरह रंग बिरंगे चिड़िए आप सभी के बीच में हैं। मुझे पूरा विश्वास है आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। आगे भी आप सभी के बीच में ऐसे वीडियो आते रहेंगे। मेरा यूट्यूब चैनल देखने के लिए आप सभी लाइक, सब्सक्राइब सहित बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आप सभी के बीच में आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद। कैसा लगा हमारा यूट्यूब चैनल? अगर यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक सही सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। मेरा यूट्यूब चैनल देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।